मिठू, क्या कर रहे हो? देखो तुमको दौड़ा रहा है छोटू। छोटू तुमको दौड़ा रहा है। खिलाने के लिए करता है बच्चा। तो है बच्चा छोटू एकदम छोटा सा, इसको खिलाने के लिए करता है। खिला दो खिला दो मिठू, बिट्टा खिलाओ उसको। ये अपना बच्चा समझ के लोग पास जा रहा है, खिलाने की कोशिश करता है, उन लोग को साफ कर रहा है, लेकिन वो छोटा वाला डराने की कोशिश करता है।
खिला दो खिलाओ। वाह मिट्टू, फाइनली डरना भी बंद कर दिया और खाने भी लगा इसको। ये देखिए निकाल निकाल के दे रहा है अपनी खुद से। बेचारा खुद है कितना छोटा सा बच्चा, लेकिन खिला रहा है बच्चों को। खिला दो खिला दो। वाह विक्टन खुश हो रहा है। Yeah.